ये है मेरा बेटी दोनों। तुन को भी आने दो। आओ आओ तुन आओ। अब सब वीडियो का ये है मेरा बेटी दोनों। और हम लोग तीन आज डिसाइड किया है, एक छोटा सा हम लोग चिड़िया पकड़ा था, वो है ये एक छोटा सा नन्हा सा चिड़िया। देखो गाँव हो गया थोड़ा सा। इसको हम लोग अभी मिलके ना लुलू, हम लोग अभी छोड़ने जा रहा है। बोलो छोड़ने जा रहा है। हाँ लुलू टुन बोलो छोड़ने जा रहा है। छोड़ने जा रहा है बोलो। हाँ मुख ऐसा आता हो ना उसको। तो अभी ये देखिए, ये जो है छोटा सा एक नाना सा चिड़िया मैंने सुबह गलती से पकड़ा था। इसको अभी हम लोग अभी छोड़ेगा इसको यहाँ में रख के। आओ तो आओ पकड़ो थोड़ा ऐसे साथ में पकड़ो। आओ मेरा बेटी डर गया। आओ लो हम दोनों अभी छोड़ेगा ऐसे करके। आपका हाथ से छोड़ो। ये देखो चिड़िया को हम लोग अभी उड़ने देगा। ये मेरा बेटी दोनों बोला है कि इसका माँ पिताजी का पास जाने दो बोला है। लुलू आप क्या बोला था? इसका मम्मी पापा का पास जाने दो बोला था ना? हाँ। अच्छा से बताओ क्या बोला था? मम्मी पापा का पास जाने दो। तुन इसलिए अभी हम छोड़ देगा। मेरा ये बेटी का हाथ से छोड़ने देगा। तो ये रहा चिड़िया, उड़ गया बढ़िया।